वेलकम टू सोमो यूटीवी। सोमो यूटीवी में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। रोज की तरह आज मैं भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आपके सामने आया हूँ, वो है रेलवे रिलेटेड। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा टॉप 10 रेलवे स्टेशन इन द वर्ल्ड। किस कैटेगरी में? लॉन्गेस्ट रेलवे स्टेशन। तो वीडियो को शुरू करते हैं। इस लिस्ट पे नंबर 1 पे आता है गोरखपुर जंक्शन। गोरखपुर जंक्शन इंडिया के उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेशन है। इस स्टेशन का लंबाई है 4483 फीट। ये स्टेशन दिन में 189 ट्रेन को हैंडल कर। ये स्टेशन एकदम पहले से सबसे बड़ा स्टेशन वर्ल्ड का नहीं था। ये स्टेशन 2013 से सबसे लंबा हो चुका है। गोरखपुर में 10 प्लेटफॉर्म और 26 ट्रैक है। इस स्टेशन का स्टेशन कोड है GKP और नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे जोन के अंदर पड़ता है। इस लिस्ट में सेकंड नंबर पे आता है कोलम जंक्शन। कोलम जंक्शन इंडिया के केरला स्टेट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेशन होता है। इसका लंबाई है 3873 फीट। कोलम जंक्शन में 6 प्लेटफॉर्म और 17 ट्रैक है। इस स्टेशन का स्टेशन कोड है QLN और ये साउथर्न रेलवे के अंदर पड़ता है। इस लिस्ट का 3 नंबर पे आता है खड़गपुर जंक्शन। खड़गपुर जंक्शन इंडिया के वेस्ट बंगाल स्टेट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेशन है, जिसका लंबाई है 3519 फीट। ये अक्टूबर 6, 2013 तक लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म इन द वर्ल्ड था। उसके बाद गोरखपुर जंक्शन लॉन्गेस्ट हो चुका है। इसका 1, 2, 3, 4 प्लेटफॉर्म ही सबसे बड़ा है। खड़गपुर जंक्शन में 12 स्टेशन और 24 ट्रैक है और ये साउथ ईस्टर्न रेलवे के अंदर पड़ता है। इस लिस्ट पे 4 नंबर पे आता है यूएस का शिकागो स्टेट का स्टेट स्ट्रीट सबवे रेलवे स्टेशन, जिसका लंबाई है 1938 फीट। ये स्टेशन एक स्टेशन नहीं है, बहुत सारे स्टेशन को कंबाइन करके एक स्टेशन बनाया गया है। यूएस में ये सब स्टेशन को रेड लाइन स्टेशन भी बोलते हैं, क्योंकि ये रेड लाइन के अंदर पड़ता है। ये स्टेशन कौन कौन से स्टेशन को कंबाइन कर किया गया है वो हम इस वीडियो में बताएंगे। साइबॉर्न, क्लार्क, शिकागो, ग्रैंड लेक, वाशिंगटन, मोनरो, जैक्सन, हारिसन, रोजवेल। इस स्टेशन पे दो ट्रैक और 2 स्टेशन है। इस लिस्ट का 5 नंबर पे आता है बिलासपुर जंक्शन। बिलासपुर जंक्शन इंडिया का छत्तीसगढ़ स्टेट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जंक्शन है, जो 2631 फीट का है। बिलासपुर जंक्शन में 18 ट्रैक और 9 प्लेटफॉर्म है। ये इसका एक प्लेटफॉर्म टेम्पोररी है। इसका स्टेशन कोड है BSP। ये साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे पर। इस लिस्ट का 6 नंबर पे है चेरिटन शटल टर्मिनल, जो फल्केस्टन यूनाइटेड किंगडम पे है। इसका लंबाई है 2595 फीट। इस लिस्ट का 7 नंबर पे आता है झांसी जंक्शन, जो इंडिया के उत्तर प्रदेश में है, जिसका लंबाई है 2526 फीट। इस लिस्ट का 8 नंबर पे आता है ईस्ट पर्थ रेलवे स्टेशन, जो पर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में है। इसका लंबाई है 2526 फीट। इस लिस्ट का 9 नंबर पे आता है कैलगोरी रेलवे स्टेशन, जो कैलगोरी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में है, जिसका लंबाई है 2493 फीट। इस लिस्ट का लास्ट नंबर पे आता है सोनेपुर रेलवे स्टेशन, जो सोनेपुर बिहार में है। इसका लंबाई है 2421 फीट।